के बारे में। ये अपने अलग-अलग साउंड लेकर आते हैं, तो आज हम सिर्फ़ ए का कर रहे हैं। अपने आप में देखिए कितने ढेर सारे साउंड लेके बैठा है। तो फिर बात करते हैं इसका आ साउंड होता है, आ साउंड होता है, ए साउंड होता है, ए साउंड होता है, ए आर के साथ आता है तो क्या होता है, इस तरह से बहुत सारी चीज़ें। तो जब ए के साथ आएगा, जब ये छोटा वाला आ जिसको हम बोलते हैं, जैसे छोटा-बड़ा कुछ नहीं होता, वैसे आ होता है, आ होता है। मात्रा बड़ी वाली लगी होगी तो आ हो जाएगा और वैसे आ हो जाएगा। जैसे अग्री, इसे एग्री नहीं बोलते हैं। आई एम एग्री विथ यू, आई एम अग्री विथ यू।